अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सबका। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल मिरहा एंड मामा। आज हम एक नई रेसिपी के साथ हाजिर हैं। आज हम बनाएंगे सीख कबाब का सालन। इसके लिए मैंने प्याज ले ली है, बड़े साइज़ की 2 प्याज ली है मैंने, टमाटर लिए हैं ये भी मैंने 2 बड़े साइज़ के लिए हैं, हरी मिर्चें ली हैं 2 से 3 अदद। और इसके अंदर बेसिक मसाले हम शामिल करेंगे। कुटी लाल मिर्च ली है मैंने 1 टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर लिया है 1 टीस्पून, हल्दी पाउडर लिया है मैंने आधा टीस्पून, धनिया पाउडर लिया है 1 टीस्पून, ज़ीरा पाउडर लिया है 1 टीस्पून। चलिए जी इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। बनाने के लिए मैंने एक देगची के अंदर ऑयल ले लिया है। ऑयल मैंने लिया है 1/4 कप के करीब मैंने ऑयल लिया है। इस ऑयल के अंदर हम इसका जो मसाला है वो बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो को फुल वॉच करें ताकि आप कोई भी स्टेप जो है वो मिस ना कर सकें। चैनल को लाइक कर लें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर लें। ऑयल को मैंने मीडियम फ्लेम पर जो है गरम कर लिया है। इसके बाद मैंने इसके अंदर प्याज शामिल की है। प्याज को मैंने रफली चॉप कर लिया था। अच्छे तरीके से हम प्याज को फ्राई कर लेंगे कि इसका गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए। ये देखें जी, प्याज को मैंने फ्राई कर लिया है। इसका कलर जो है वो गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब मैंने इसके अंदर टमाटर शामिल कर दिए हैं। टमाटर डालने के बाद हम इसको अच्छे तरीके से जो है वो फ्राई कर लेंगे और इतना मसाले को भून लेंगे कि इसका जो पानी है इसके अंदर से ख़त्म हो जाए। अब मैंने इसके अंदर जो मसाले हैं वो शामिल कर दिए हैं। अच्छे तरीके से हम जो है मसाला जो इसका वो बना लेंगे। थोड़ा सा मैंने इसके अंदर पानी शामिल किया है और इसकी मसाले की जो है वो हम भुनाई कर लेंगे ताकि टमाटर जो है वो बिल्कुल नरम हो जाए और प्याज भी नरम हो जाए। अच्छे से हम इसको 5 से 10 मिनट के लिए पकने के लिए रख देंगे ताकि मसाले में तमाम चीज़ें जो है वो मिक्स हो जाएं और प्याज और टमाटर नरम हो जाए। ये देखिए अच्छे तरीके से जो है वो हमारे टमाटर जो है सालन में ये नरम हो गए हैं और ये मसाले की शक्ल इसने इख्तियार कर लिया है। अब मैंने इसके अंदर डाली है दही, तकरीबन 1 कप के करीब मैंने इसके अंदर दही डाली है। दही घर की जमी हुई है, थोड़ी सी खट्टी है। अच्छे तरीके से हम दही डाल के मसाले की भुनाई कर लेंगे। और ये मेरे पास सीख कबाब हैं बने हुए हैं, ये मैंने घर में बनाए थे। इसकी रेसिपी जो है वो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। बीफ सीख कबाब के नाम से ये मेरी रेसिपी है। आप चाहें तो रेडीमेड भी यूज़ कर सकते हैं, बाज़ार के बने हुए या अपनी रेसिपी के बने हुए कोई भी सीख कबाब यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने कबाब डाल के इसकी अच्छे तरीके से भुनाई कर ली है। बीफ सीख कबाब की रेसिपी को भी ज़रूर देखिएगा, ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी और बहुत आसान है। ये देखें अच्छे तरीके से मैंने इसको की भुनाई करने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए जो है वो पकने के लिए रख दिया है। मैंने इसके अंदर हरी मिर्चें शामिल की हैं। नॉर्मली हम खाने में बीफ कबाब खाते हैं। ये थोड़ी सी डिफरेंट डिश हो जाती है हमारी। बीफ कबाब का सालन जो है, सीख कबाब का सालन अच्छा भी लगता है खाने में बहुत और थोड़ी डिफरेंट डिश भी हो जाती है। ये देखें जी, इसको मैंने दम पर थोड़ी देर के लिए पकाया है। सालन हमारा बन के तैयार हो गया। बहुत मज़ेदार ये हमारी रेसिपी बन के तैयार होती है और बहुत इजी झटपट बन के तैयार हो जाती है। बहुत अच्छी और बहुत लजीज बन के तैयार होती है ये हमारी रेसिपी। आप इसको ट्राई करें और इसका मुझे फ़ीडबैक दें। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह मिलेंगे भी नई रेसिपी के साथ। ओके, अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय।